شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں چھوٹے بچوں خاص کر میرے نوجوان ساتھیوں اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ یہ رمضان مبارک کے آخری لمحات ہیں گزشتہ رمضان میں آپ کو یاد ہوگا کہ بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ رہے ہوں گے لیکن اس رمضان میں جب رمضان ختم ہو رہا ہے تو وہ لوگ نہیں کل جو تھے آج نہیں تو اس گمان میں نہ رہیں اس مغالطے میں نہ رہیں اس غلطی میں دھوکے میں نہ رہیں یہ صبح شام ایسے ہی ہوتی رہے گی ہم ایسے ہی زندہ رہیں گے اس کا کسی کو نہیں معلوم اللہ تعالیٰ نے کس کی زندگی رکھی ہے کس کی موت کا فیصلہ ہو گیا ہے کس کا کفن کس فیکٹری میں بن رہا ہے کسی کو نہیں معلوم اسی لیے شاعر کہتا ہے الشباب یضحک نوجوان اپنے گروپ میں ہنس رہا ہوتا ہے والاکفان ینسج فی غیابی اس کا کفن کہیں بن رہا ہوتا ہے شور آپ یقین سے بول سکتے ہیں کہ ہمارا کفن کہیں وہاں ٹرپلیکن پہنچ نہیں گیا ہو کسی دکان میں کوئی بتا نہیں سکتا نوجوان ہنس رہا ہوتا ہے آئی ہیو 5 pack 3 pack میں باڈی بلڈر ہوں ویری اسمارٹ فزیکل فٹ ایسا آدمی بولتا ہے بہت ساری باتیں میں روز جم جاتا ہوں لیکن جم ہی میں اس کی موت ہو جاتی ہے کتنے نوجوانوں کو ہم نے جم میں مرتا دیکھا جم گئے تھے جم ہو گئے تو اسی لیے موت سے کس کو رستگاری ہے آج وہ تو کل ہماری بات تو میں سارے میرے نوجوان ساتھیوں سے میری بہنوں سے کہوں گا کہ یہ عمر کے قیمتی لمحات ہیں اس کی قدر کریں رمضان ہم سے رخصت ہو رہا ہے اور جب سورہ کی آخری قرآن کی آخری آیتیں پڑھی جا رہی تھی تو میں اپنے سوچ میں تھا کہ یہ مجلس یہ منور راتیں یہ معطر راتیں یہ دوست و احباب کی ملاقاتیں ختم ہو جائیں چاند دیکھنے کے ساتھ ساتھ پتہ نہیں کون کدھر گیا کہاں ڈھونڈوں میں ان لوگوں جو ہمارے ساتھ صف میں کھڑے ہوتے تھے کہاں ڈھونڈوں ان مبارک نورانی چہروں تو کبھی کبھار مل جاتے ہیں لیکن اللہ سے دعا کریں کہ اللہ جنت میں ہم کو ایسے ہی ملائے جنت میں اللہ تعالیٰ ایسے ہی ملائے جو پریشانی کا دن ہوگا تو آج کا یہ درس ہمارے ساتھ آدھے گھنٹہ یا 35 منٹ کا ہے تو بہت ہی اہم باتیں مجھے آپ سے کرنی ہیں اور وہ ہیں دعا کے تعلق سے دعا کرنے میں ہم بہت پیچھے ہیں صحیح بات ہے کہ نماز کے بعد اجتماعی دعا کرنا بدعت ہے لیکن ساری دعاؤں کو ہم نے چھوڑ دیا انڈیویجل بھی دعا نہیں کرتے امام صاحب کے ساتھ نہیں کرتے کرنا غلط ہے لیکن کس نے کہا کہ آپ الگ بیٹھ کر نہیں کریں اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں دعا کریں اور ختم قرآن کے ساتھ جو دعا ہوتی ہے رمضان میں وہ بھی تو جائز نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العباد دعا ہی عبادت ہے آپ سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہم انسانوں کو پیدا کیا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ سورة الذاریات ہم نے سارے جنوں اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا کیا نماز روزہ زکات یہ سب عبادت ہے
लेकिन साथ साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुआ मुफ्कुल इबादा, दुआ इबादत का मकसद है, दुआ इबादत का मकसद है, दुआ ही इबादत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं दुआत, तीन लोगों की दुआएं ऐसी हैं जिनको अल्लाह कबूल करता है। उससे पहले सूरह गाफिर की आयत मैंने पढ़ी आपके सामने, وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ, और तुम्हारा रब कहता है कि मुझसे दुआ करो मैं दुआ कबूल करता हूँ, अस्तजिब लकुम, और जो लोग दुआ नहीं करते हैं, दुआ इबादत है, दुआ इबादत है, और जो लोग दुआ नहीं करते हैं वो जहन्नम में दाखिल किए जाएंगे जलील व ख्वार, इसलिए कि दुआ नहीं करने वाला मुतकब्बिर होता है, उसे एहसास नहीं होता हाँ मैं क्या गुनाह किया दुआ करने वाला, मुझे क्या कम है मैं दुआ करने, मेरे पास सेहत है, पैसा है, आराइश और जेबाइश है, मैं क्यों दुआ करूँ। बोला कि ऐसा शख्स जहन्नम में दाखिल होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया तलाकु दावा मुस्तजाबा, तीन दुआएं ऐसी हैं जिनको अल्लाह ताला जरूर कबूल करते हैं, जरूर कबूल करते हैं, दावतु सानिम, रोजेदार की दुआ अल्लाह ताला जरूर कबूल करते हैं, रोजे की हालत में जो दुआ होती है अल्लाह ताला उसे जरूर कबूल करते हैं, वदावतुल मज़लूम, किसी जालिम ने किसी मज़लूम पर जुल्म किया है अल्लाह ताला उसकी मदद जरूर करते हैं, वदावतुल मज़लूम, वदावतुल, बाज़ हदीसों में आया है वदावतुल मुसाफिर, मुसाफिर की दुआ अल्लाह ताला जरूर कबूल करते हैं, अगर कोई मुसाफिर है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ भी जरूर कबूल करते हैं। इसीलिए आप देखेंगे कि अल्लाह ताला ने रमजान के ताल्लुक से कुरान में जब बयान किया शहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान हुदल लिन्नास व बैनातिन मिनल हुदा वल फुरक़ान, यहां से आयत शुरू हुई कि इस रमजान में हमने कुरान उतारा। अब बाद में कहा उहिल्ला लकुम लैलतुस सियाम रफथ इला निसाइकुम हुन्न लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, बाद में अल्लाह ताला ने बीच आयतों में रोजे कुरान की आयतों के बीच में एक आयत अल्लाह ताला ने दाखिल की, उस आयत में अल्लाह क्या कहते हैं व इदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीम उजीबु दावतद दाई इदा दआनि फलयस्तजीबूली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून, रोजे के और कुरान के अहकाम के बीच में एक आयत अल्लाह ने दाखिल की, कहा कि जब मेरे बंदे मेरे ताल्लुक से पूछें तो बता देना कि मैं बहुत करीब, मैं बहुत करीब हूँ, वैदा सअलक इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावतद दाई, मैं दुआ करने वाले की दुआ को कबूल करता हूँ जब वो मुझे बुलाता है, फलयस्तजीबूली, चाहिए कि वो मुझसे दुआ करे। अल्लाह ताला बार बार कहते हैं कि मेरे से दुआ करो, मेरे से मांगो, मेरे से मांगो, और अल्लाह ताला से कोई नहीं मांगता है तो अल्लाह नाराज हो जाता है, हमसे कोई मांगता है तो हमें नाराज हो जाता है, नहीं क्या जी जब तक वो मांगते रहते ना, अल्लाह ना मांगो तो नाराज हो जाए, हमसे कोई मांगे तो हम नाराज हो, इसीलिए किससे मांगना, उससे मांगो जो नाराज हो जाता है, उससे मांगो जो आपके मांगने से खुश होता है कि मेरा बंदा मेरे सामने मांग रहा है। हदीस में बताया गया अल्लाह ताला उस आदमी से शर्म आती है जो हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ कर रहा है कि अल्लाह उसका हाथ खाली वापस करे, अल्लाह ताला उससे हया आती है, आप अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाइए मांगी अल्लाह तबारक ताला जरूर आपकी और मेरी दुआओं को कबूल करेगा। इसीलिए आप देखते हैं कि कुरान जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान जो शुरू हुआ तरावी में हमने कुरान पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम, अल्लाह की तारीफ हम्द व सना, उसके बाद हमने क्या कहा इयाक नअबुदु व इयाक नस्तईन, या अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं तुझसे मदद चाहते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमको सीधे रास्ते पर चलाए, ये दुआ है,
और दुआ कहां खत्म होती है? मिनल जिन्नति वन नास, कुल अऊदु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, ऐसे खन्नास लोगों से, शयातीन से जो दिलों में वसवसा डालते हैं, या अल्लाह हमको बचाए। शुरू कहां किया, कहां खत्म हुआ? सारे का सारा दुआ है, सारी की चीजें दुआ है, तो ये अल्लाह ताला का करम है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा وَأَعْتَذِرُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَأَدْعُو رَبِّي عَسَى أَلَّا أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا۔ قرآن مجید کی بہت ساری آیتیں ہمارے ساتھ ہیں، کچھ ضروری چیزیں مجھے آپ کے سامنے بیان کرنی ہیں تاکہ ہم توجہ سے سنیں۔ یہ تو تھی قرآن مجید کی آیتیں، میں نے آپ کے سامنے بیان کیا سورۃ البقرہ آیت نمبر 186 جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ جو دعائیں رد نہیں ہوتی وہ کون کون سی دعائیں ہیں؟ مسافر کی دعا اللہ قبول کرتے ہیں، روزہ دار کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں۔ اسی طرح کہا دعوت الوالد، والد کی دعا بھی قبول ہوتی ہے، وہ اپنے ماں بچوں کے حق میں اگر دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو بھی اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں۔ تو اسی لیے کہتے ہیں، اچھی طرح غور سے سنیں، حدیث میں آتا ہے یا عبادی، اے میرے بندو، لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم، یہ حدیث قدسی ہم نے کئی بار پڑھا سنا ہے، کہا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو تمہارے پہلے کے بعد میں کے سارے انسان سارے جن ایک میدان میں کھڑے ہو جائیں اور سب اپنی اپنی ضرورت مانگے، جن کی جو ضرورت تھی انہوں نے مانگی، لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم خاموا فی صعید واحد، ایک گراؤنڈ میں کھڑے ہو گئے سب مانا۔ اب اگر یہاں کسی کو پوچھ لیں تو یہ کہیں کہ جیب میں اتنی بڑی بڑی ڈش نہیں، میں عید کو کیا کیا شاپنگ کر رہی رہیں گی، رہنا چاہیے، خوشی کا دن ہے، آدمی شاپنگ کر سکتا ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ قاموا فی صعید واحد فاسألونی، سب نے مجھ سے مانگا، اللہ سے مانگا، اللہ مجھے یہ ہونا وہ ہونا، فاعطیت کل انسان مسئلتہ، میں نے ہر انسان کو اس نے جو کچھ مانگا میں نے دے دیا، ما نقص ذلك مما عندي الا كما ينقص المخيط اذا دخل البحر، میرے سلطنت میں سے، میرے خزانے میں سے کتنا کم ہوگا؟ جتنا سوئی کو آپ دریا میں ڈالے نکالے تو سوئی کو جتنا پانی لگ کر آتا ہے اتنا اللہ کے خزانے میں سے کم ہوگا۔ کتنا دینے کے بعد؟ سارے انسانوں اور جنوں ہر ایک کی فرمائش دے دینے کے بعد، کیا کیا فرمائش ہے انسان کی، ہمارا پیٹ کب تک بھرتا؟ ہاں سبحان اللہ، ہمارا پیٹ کبھی بھی نہیں بھرتا، نہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو تواضع کی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، آدمی مانتا رہتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی سے فرمایا لا یملا، آدم کے پیٹ کو صرف خبر کی مٹی بھر سکتی ہے، اس سے پہلے اس کا پیٹ بھرے گا نہیں، کب بھرتا؟ خبر کی مٹی ہی سے بھرے گا۔ تو کہا اللہ تکا کو، زیادہ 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 کے تڑپ نے تم کو اللہ سے واقف کر دیا، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم اپنے قبروں میں جاؤ تب تم ٹھنڈے پڑ جاؤ۔ ہاں بس، خبروں میں جانے تک انسان کوئی بھی، میں اور آپ، اس میں کوئی دودھ کا گلا نہیں ہے، سب یہی چاہتے ہیں، مجھے بھی ہونا، اسے بھی ہونا بلا۔ اسی لیے شاعر کہتا ہے، ذرا غور سے سنیں میرے بھائی، کل میں بھی نہیں سناؤں گا، آپ بھی نہیں رہے، ابھی تو محفل جمی ہے، سنیے، سنا لیجیے، کل میں بھی ڈھونڈتا رہوں گا، آپ مجھے ڈھونڈتے رہیں۔ لا تسألن، شاعر کیا کہتا ہے، لا تسألن بنی آدم، ارے مانگنا ہے تو کسی آدم کے بیٹے سے مت مانگ، واسأل الذی ابوابہ لا تحجب، لا تسألن بنی آدم حاجتا، اپنی ضرورت کسی آدم کے بیٹے سے مت مانگو، ارے مانگو اس سے جس کے دروازے پہ تالے نہیں لگتے، جس کے دروازے کھلے رہتے، وہ اللہ کے دروازے ہیں۔ الرب یغضب حین ترکت سوارا،
रब को गुस्सा आ जाता है जब उससे मांगते नहीं हो। वबनी आदम हीन यसअलु यगज़ब, और आदम का बेटा जब तुम मांगते हो तो वो गुस्से में आ जाता है, लेकिन अल्लाह ना मांगो तो गुस्से में आए, बने आदम का बेटा अगर मांगे तो वो गुस्से में आ जाए। तो इसीलिए बात बताई गई कि रोजे की हालत में आदमी अल्लाह ताला से दुआ करता है, और इसी तरह दुआ आदमी करता रहता है। जैसे कहते हैं मा मिन मुस्लिम यदउ लिल्लाहि यदउल्लाह बिदअ, अल्लाह सारे दुआओं को कबूल करता है, लेकिन कैसी दुआओं को कबूल नहीं करता, लैसा फीहा अथम, कोई गुनाह का दुआ अगर कोई करता है, जैसे कोई आदमी कोई भी गुनाह जिसमें आदमी गुनाह का दुआ अगर करता है, गुनाह का दुआ कैसे, एक अब तो लोग थिएटर जाते नहीं हैं, मिसाल देकर बोलता हूँ, एक आदमी बोला वो फुला सिनेमा है मैं जाऊँ तो मुझे टिकट मिल जाए मैं जाके दे, वो गुनाह है। वैसी दुआ किससे कर रहा है, अल्लाह से कर रहा है, अल्लाह ये मेरी सहूलत अल्लाह मुझे दे दा। हाँ किसी और गुनाह कर रहा है कि सामने वाला अच्छा खासा दुकान चला रहा है, बोला अल्लाह उसका दुकान लाश हो जाए मंजे आ जा रहा, ये क्या गुनाह है। आप ऐसा कर सकते हैं, अल्लाह उसे दिया है मुझे भी दे, या अल्लाह उसे दिया है मुझे भी दे। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा कि मुनाफिकीन में से कुछ ऐसे थे जो अल्लाह ताला से कहते थे या अल्लाह मुझे भी अगर तू अपने फजल से आता करेगा लनसदकन, मैं तो तेरे रास्ते में सदका करूंगा और मैंने वही हो पहले क्या मुझे अल्लाह के रोलों को ताकरात में दुआ करे, अल्लाह मुझे भी दे दा उनको दिया ना, मैं सदका करूंगा ये करूंगा, अल्लाह देने के बाद क्या हो गया उनके नियत में खोटा गया, और वो लोग रूगरदारी करने लगे, अल्लाह को गुस्सा आया, अल्लाह ने क्या किया فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا, अल्लाह ने उनके दिलों में निफाक पैदा कर दिया, अल्लाह के राह में खर्च नहीं करोगे तो अल्लाह हमारे दिलों में निफाक पैदा कर देगा। मुझे बड़ा ये भी होता है हमारे लोगों को खर्च करो उनको बोलने हर नमाज में ऐलान करो, आप दूसरी कौमों के पास जाइए वो लोग लाखों रुपए रख के लाइन में खड़े रहते हैं हमारी बारी कब आती कब हमें डोनेशन देना, एक एक महीने दो दो महीने के बाद उनकी बारी आती डोनेशन देने लेने, हाँ हमारे पास हर दिन तरसना वाह दो वाह अल्लाह के रास्ते में दो, ये इसकी नौबत अजीब है, अल्लाह के रास्ते में आप दे रहे हैं मस्जिदों को, और या इसे मानिए ये इतने सारी मस्जिदें हैं, मस्जिदों में तरावीह पढ़ाने के लिए इमाम कहाँ से आते हैं, यही मदरसों में पढ़ के आते हैं, जिन मदरसों वाले सफ़ीर आते हैं चंदा करने को हम डर जाते हैं, अरे क्या बोलते हैं सफ़ीर आते हैं लोग मुझे बोलते क्या भाई तुम्हें लिखी को लेटर दे देते ना, क्या मेरे जेब के वास्ते लिख को देता हूँ मैं लेटर जो लिख के देता हूँ, ये सफ़ीर आए से चंदा देते हैं बोला मुझे कमीशन देते हैं शेख तुम्हें लेटर दिया आधा तुम्हें ले लो आधा मुझे दे, अरे वो सफ़ीर लोग जो आते हैं कहाँ कहाँ से आते हैं भूखे प्यासे कपड़े उनके फटे कपड़े, वो रमजान जब दूसरा रमजान शुरू हुआ वो हैदराबाद के एक मदरसे के सफ़ीर शहर के वक्त ट्रेन से उतरे काचीगुड़ा रेलवे स्टेशन पे पाँव फिसल के गिर गए पूरा हाथ कट गया, वैसे ही उठे ट्रैक से आके प्लेटफॉर्म पे बैठे उस दिन इंतकाल भी हो गया। ये सब सफ़ीर लोग हैं जो मदरसे उन्हीं मदरसों से पढ़कर कोई इमाम आते हैं, अगर ये मदरसे बंद हो जाएं तो हम इन तरावी पढ़ाना छोड़ो, जनाजा पढ़ाने वाला नहीं मिली, जनाजा पढ़ाने के वास्ते आदमी नहीं मिली। तो इसीलिए ये अल्लाह की किताब की तालीम इन मदरसों में होती है जहाँ के लोगों को हम मस्जिदें हैं मदरसे हैं इसके लिए हम अपना पैसा खर्च करें, अल्लाह इसीलिए दौलत देता है, सिर्फ बीवी बच्चों का पेट पालने का इतना जरूरत नहीं, पेट कितना बड़ा हो पेट का साइज क्या तुम्हें बड़ा नहीं मिली, हाँ ऐसा नहीं होते पेट पेट का साइज बड़ा सकते कितना करे तो उतना पेट कितना खाएंगे दो प्लेट खाएंगे क्या आठ प्लेट खाएंगे मर जाएंगे, तो ये खाने पहनने के वास्ते पहनने के लिए रहते कितना पहनेंगे क्या ज्यादा से ज्यादा कीमत आप पहनेंगे 10 लाख 15 लाख का शर्ट पहनेंगे क्या सोने का शर्ट बनाएंगे जिसे पूना वाला बनाया
सोने का शेड बनाया, अरे कुछ भी कर लो, इंसान कितना खाता है, आधा से आधा किस्म का खाएगा तो क्या खाएगा, रेशम का कपड़ा। रेशम का कपड़ा क्या है, ये कीड़े का थूक तजना। ज्यादा से ज्यादा अच्छी खिसा क्या है, शहद, शहद वो भी एक कीड़े का, क्या अजीब बात। अरे जो सबसे आला चीजें हैं वो भी क्या है, ये सब कीड़ों से निकली हुई चीजें हैं, जिसे आप कह रहे हैं मैं इतना अच्छा का, तो एक बड़ी बात है, की तरफ मसूद है, मुझे याद नहीं पूरी बात, इंशाल्लाह कभी बताऊंगा। तो उन्होंने उसका एनालिसिस करके बताया कि इंसान जो चाहता है कैसे चाहता है। खैर, तो इसमें बताया गया कि जब तक गुनाह के बारे में दुआ नहीं करो, हमारी दुआ कबूल हो जाएगा। वला तती'अतु रहमिन वला तती'अतु रहीम, रिश्ते नाते को काटने की दुआ नहीं करो तब तक दुआ कबूल हो जाएगा। जैसे रिश्ते नाता काटना क्या है, अब एक आदमी सोचता अच्छा या अल्लाह मेरा जो भी भाई है, मेरा जो चाचा है, उसका मेरे ताल्लुक से हमारे दिल में दुश्मनी डाल, मैं उससे मिलना नहीं चाहता, ये तो रिश्ते नाते को काटने की दुआ, कोई सास से, कोई ससुर से, कोई किसी दामाद से, कहा क्या ऐसी दुआ भी अल्लाह ताला कबूल नहीं। इस बात को अच्छी तरह जहन में रखें कि हर दुआ अल्लाह तबारक ताला कबूल करते हैं। आप हरगिज यानी कहें कि दुआ कबूल नहीं होती, दुआ कबूल करना नहीं करना ये अल्लाह का काम है, दुआ करना किसका काम है, हमारा काम, दुआ कबूल दुआ करना हमारा काम है, कबूल हुई नहीं हुई इसमें टेंशन में पड़ने की जरूरत है, अच्छी तरह याद रखें। इसीलिए कहते हैं दुआ जरूर कबूल होती है, ये नबवन इस सिलसिले में अच्छी तरह याद रखें, गौर से सुन लें, दिल के सफ़े पर लिख लें, कभी आप दुआ करते हैं वो दुआ कबूल हो जाती है। कैसे, एक बच्चे ने दुआ मांगी, याद रहा मैं टेंथ के एग्जाम में अच्छे नंबरों में पास होना, पास हो जाएगा, मुझे अच्छा जॉब मिलना, जॉब मिल जाएगा, अल्लाह ताला ने कबूल कर दिया। आपके याद रहा मुझे और एक दो दिन दुकाना होना, अल्लाह दे रहा है, ये भी दे रहा, अल्लाह के पास कभी कम नहीं, तो मंगता नहीं ले, थोड़े लोग दुनिया मान लो, थोड़े लोग आखिरत मान लो, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना वफिल आखिरति हसना वकिना अज़ाबन्नार। दुनिया तो हर एक को मिल जाती है, पुण्य स्वामी को मिल गई, हाँ काका की जाकर होटल खोल रहा है तो अल्लाह दुनिया भी दे रहा है, हाँ कैसे कैसे लोगों को मिल गई, कैसे कैसे दुनिया लोगों को मिलती है, लेकिन आखिरत हर एक को अल्लाह ताला नहीं देते। तो कहा नंबर वन, आपकी दुआ कबूल हो जाए, आप जो दुआ करें वो दुआ कबूल हो जाए, नंबर दो, और यूसरफ अन्हु मिन सूई मिथलहा, या आपको ऐसा लगता है कि आप दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको मालूम हुए बगैर एक बड़ी मुसीबत को टाल देता, कैसे, आपका एक दुश्मन है, अल्लाह ताला किसी का दुश्मन पैदा नहीं, वो दुश्मन आपके इज्जत में खिलवाड़ करता, आपको बदनाम करने की कोशिश करता, तो आप अल्लाह से दुआ करते हैं, या अल्लाह ये मेरा दुश्मन है, हमें इंशा मेरे बारे में मेरे पीछे पड़को है, या अल्लाह इसे तू देख, तो एक दिन दुआ करे, दो दिन दुआ करे, लेकिन उसका ये क्या हो गया, गलत है, बढ़ लग गलत, उसकी बुराई बढ़ लग गलत है, तो मैं क्या सोचते हैं, या अल्लाह के इनसे दुआ करते हूँ क्या भी कबूल होती नहीं ना, हमने अभी बढ़ लग सकाल को है ना, हमने ज़रूर कबूल होती, वह क्या होता, उन्हें जो तुम्हारी इज्जत से खेलता है उन्हें जान से भी खेलने वाला होता, अल्लाह वो दूर करता, इज्जत की हद तक कि उसे रब को जान से खेलने की जो हिम्मत है उसे क्या करता, दुआ कबूल हो गया, लेकिन अल्लाह ताला ने उस नुकसान को क्या कर दिया, कम कर दिया, वो आपको मालूम नहीं, आप क्या समझ रहे थे, अल्लाह मेरी दुआ कबूल ही छोड़ी, कबूल हुई जी हजरत, वो जो दुश्मन तुम्हारा है उन्हें वहां तक नहीं रुकने वाला था, वो हाथ बढ़ने वाला था, अल्लाह ने क्या किया, उसे रोक दिया, वहां तक ही रोक दिया, ये भी दुआ कबूल होने का एक नमूना है। उसके बाद जैसे कहते हैं जैसे और एक भी बड़ी मुसीबत आने वाली थी, एक आदमी किसी बच्चे की तबीयत को लेकर दुआ करता, या अल्लाह मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, तो अल्लाह ताला क्या करता, उसे डिले करता, एक दिन, दो दिन, हफ्ता, बोला अल्लाह इतने दिन से दुआ कर, अल्लाह चाहता है कि आप मांगें अल्लाह ताला से, क्या करें और दुआ करें और अल्लाह ताला से मांगें, इसीलिए अल्लाह ताला ने क्या किया उसे, या ऐसा होता है कि अल्लाह दुआ दुनिया में जो आदमी करता है आखिरत में उसे रिजल्ट करके रह देता है, दुनिया में लगता है कि आपकी दुआ कबूल नहीं हुई, लेकिन वो दुआ कैसे हो जाती है,
आखिरत में अल्लाह तबारक वो नेमत आपको देता है। तो सहाबा के सामने ये बात जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह नक्सर अल्लाह के नबी हमें रो बहुत दुआ कर। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह अक्सर तुम्हें कितना दुआ करो अल्लाह उतना देगा। अल्लाह ताला जितना तुम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाओ। मेरे दोस्तों अजीजों कितनी परेशानियाँ हमारे पास हैं, हाँ कितने जितने मेरे सामने जो मर्द बैठे हैं हमारी बहनें माएँ हमारी आवाज़ सुन रही हैं, किसके दिल में आप ये ऐसा साज है ऐसे छेड़ के देखें किसके दिल में कितनी परेशानी है। आप सुनते सुनते थक जाएंगे, सुनते सुनते थक जाएंगे। ये परेशानियाँ हम किसके सामने बोलें? अल्लाह के सामने। अल्लाह सबकी दुआएं कबूल करने वाला है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए फरमाया अल्लाह बंदे की दुआ कबूल करता है जब तक के बंदा जल्दबाजी न करे। जल्दबाजी न करे, जल्दबाजी क्या है? जल्दबाजी का मतलब जल्दी नहीं करे। जल्दी क्या है? एक आदमी बोलता कद्दाओ कद्दाओ फलम इस्तजीब, बोला कि कब से दुआ करता हुआ मेरी दुआ कबूल ही होती। बोला कि ये जल्दबाजी। अल्लाह से अगर आप ऐसा कहेंगे, कहते हैं फयस्तहसिर इंद दालिक वयतरुद दुआ, वो आदमी क्या करता हसरत कर दुआ करना छोड़ा। क्या करे तो भी फायदा नहीं, दुआ कर कर वो थका, अल्लाह कबूल करता है, ये जल्दबाजी। अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ कितने साल के बाद कबूल हुई? 17 साल के बाद दुआ कबूल हुई। हमें लोग क्या करते बन, आप दुआ कर बजाते ना फजर में हो जाते, इतना क्या फास्ट कर गया हुआ है? हाँ तुम्हारी दुआ करो लेकिन कब कबूल होना ये किसका काम? कब कबूल करना वो अल्लाह का, अल्लाह ताला हकीम और खबीर है। नहीं मैं रात में कर देगा दिन में हो जा रहा, ये क्या तुम्हें आर्ट कंट्रोल डबल? हाँ वैसा नहीं, अल्लाह ताला को मालूम है कि आपकी दुआ कब कबूल करना ये अल्लाह तबारक ताला को मालूम है। तो इसीलिए कहते हैं आदमी दुनिया में जो कुछ उसके पास ये सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें देखा आपने नूह अलैहिस्सलाम उन्होंने अल्लाह ताला से क्या दुआ की थी। अभी खत्म कुरान के नाम से लोग कुरान जैसे ख़त्म होता है नमाज में करके तौबा दुआ करें, एक तो सुन्नत के मुताबिक पूरा कुरान खत्म करें, फिर खत्म कुरान के नाम से बिदअत क्या करें वो भी नमाज में, जो चीज़ साबित नहीं है। बोले और लोग भी इतने हो गए आज हमें क्या भी दुआ करेंगे, तुम मैच करो खाली पीछे से हमें आमीन बोलते रहो, वो दुआ भी कौन करना हमें करो पीछे से तुम्हें क्या बोले थे आमीन, उन्होंने भी जोश में आपको हमीन बोलते रहे। अरे ये सब जायज नहीं है, तुम्हें करो जी यहाँ से जाओ वहाँ मुसल्ला पूछा लो डेढ़ घंटा बैठो मोदी साहब जाओ बोलते नहीं फजर तक दुआ करो वहाँ बैठो मुसल्ला बिछा लो डेढ़ घंटा दुआ करो अल्लाह से क्या जरूरत मोदी साहब नीच करवा रहे नहीं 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 खाली आमीन बोलता सर मोदी साहब ने दुआ करो। बोला कि हम आदि हो गए लोग मुझे पूछे क्या तुम्हें शॉर्ट दुआ कर देना लंबा के, अरे तुम्हारे मसाइल हैं आप दुआ करो लेकिन खत्म कुरान के नाम से इस तरह करना हमारे पास। नूह अलैहिस्सलाम उन्होंने कितनी दुआ की रब अन्नी मग़लूब पन तसे कहा कि अल्लाह मैं जुल्म मैं दबाव में हूँ या अल्लाह मेरी मदद करवा, तीन ही सेंटेंसेस में रब मैं मेरी मदद मग़लूब पन तसे। तो अल्लाह ने उसका नतीजा क्या निकला, कहा कि हमने आसमान के दहाने खोल दिए फ़तहना अबवाब समाई बिमाइन मुनहमिर, आसमान को हमने खोल दिया पानी बरसने लगा। सिर्फ तीन बार की दुआ, लंबी डेढ़ घंटे की दुआ नहीं थी, नूह अलैहिस्सलाम ने मांगा फ़तहना अबवाब समाई बिमाइन मुनहमिर वफज्जरनल अर्ध उयूना, और हमने जमीन में से चश्मे उबाल लिए, सारी दुनिया को अल्लाह ने पानी से भर दिया। तो आप अल्लाह से दुआ करेंगे तो अल्लाह तबारक तआला ऐसे ही करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला से इखलास के साथ आप दुआ करें जैसे अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम के बारे में कहा वनूहन इदनादा मिन क़ब्ल फस्तजबना लहू,
فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ, हमने नूह को नजात दी उस तकलीफ से, क्या किया हमने, وَنَصَرْنَاهُ مِنَ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمَ سَوْءٍ فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ, हमने सारे लोगों को डुबो दिया, फिरौन मूसा नूह अलैहिस्सलाम के साथ जो लोग थे वही जिंदा बचे। तो आप अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह ये देखेगा कि आप किस शौक और जज्बे से दुआ करते हैं, ये नहीं देखेगा कि कितने कितनी ज़्यादा देर आप दुआ करते हैं, क्या देखेगा किस किस शौक से जज्बे से आप दुआ करते हैं। ये तो नूह अलैहिस्सलाम थे, याकूब अलैहिस्सलाम बेटे जुदा हो गए, यूसुफ अलैहिस्सलाम को ले जाकर कुएं में डाल दिए, क्या कहा था उन्होंने, हमने पढ़ा सुना भी है, قال انما اشكو بثي وحزني الى الله, क्या कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने, अशकु या अल्लाह मेरे गम मेरे दुख की शिकायत तुझसे करता हूं, वाह साथ साथ कहा واعلم كه واعلم من الله ما لا تعلمون اذهبوا بقميصي هذا فالقوا على وجه ابي ياتي بصيرا, ان النبي आते हैं तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की सूरह यूसुफ में आयत नंबर 96 में अल्लाह ताला ने सारी तफसील बयान की कि अंबिया ने अल्लाह ताला ही से दुआ की। मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र में एक आदमी को मार दिया गलती से, एक वॉक पंच लगाया मर गया, अब तो नबी हैं, नबी हैं तो गैर इरादी तौर से ऐसा हो गया, वहाँ से मदियन आए, मदियन आए मदियन में कोई भी जानता नहीं है, वहाँ दो लड़कियाँ थी उनके जानवरों को पानी पिलाया, पानी पिलाया, उसके बाद आए आकर एक दरख्त के नीचे बैठे, अल्लाह से दुआ करने लगे, एक साए के नीचे बैठकर अल्लाह से दुआ करने लगे, या अल्लाह मैं इस गांव में मुझे कोई जाता नहीं, मैं मोहताज हूँ तेरे खैर का। देखा उलमा कहते हैं कि नेक काम करने के बाद दुआ करो तो जल्दी दुआ कबूल होगी, वही लॉजिक यहाँ भी था, कुरान हमने ख़त्म कर लिया नमाज, नमाज के बाद हमने क्या किया, अल्लाह ताला से दुआ, मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी बकरियों को पानी पिला दिया वह नेक काम था, उसके बाद क्या किया उन्होंने, अल्लाह ताला से दुआ की, आप खैरात करें उसके बाद अल्लाह ताला से क्या करें, दुआ करें, या अल्लाह मेरे इस नेकी को कबूल फरमा, अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा, ये अंबिया हैं। और अय्यूब अलैहिस्सलाम जिनके बारे में कुरान ने कहा وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ وَأَيُّوبَ ياد کرو أيوب عليه السلام جبکہ انہوں نے کہا انی مسنی الضر, غور سے سنو کیا کہا انہوں نے, انی مسنی الضر, اے اللہ مجھے بری برائی چھو گئی یعنی مجھے تکلیف ہو رہی ہے, وانت ارحم الراحمین تو رحم کرنے والوں میں سے رحم کرنے والا, اتنی ہی بات انہوں نے کی نا, اب لوگ قصہ کہانی بنا لیتے ऐसा हो गया कहते, बॉडी में पूरा ऐसा होगा कहते, वो कीड़े ऐसा गिर गए कहते, कीड़े को उठा को रखे कहते, सुभान अल्लाह, कुरान ने जितना कहा है उतना कहा, ये नबी का जिस्म है, नबी के जिस्म अथर को ऐसा हमें नहीं बोल सकते, ऐसा हो गया वैसा हो, सब हमें क्या करें, सब डिटेल बना ले, कुरान क्या बोलता है, अन्नी मस्सनी अब्दुर, अय्यूब अलैहिस्सलाम ने बस उतना कहा कि मुझे क्या हो गई है, तकलीफ होगी, बस आप उतना ही कहें, अब उसमें बड़ी डिटेल में बड़ी लंबी कहानी बनाओ कैसा होगा वैसा बोले के लिए, और अल्लाह ताला ने उसका जवाब दिया फस्तजबनाला, अल्लाह ताला कहते हैं हमने अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल कर लिया, और उनकी बीवी वहाँ घरों में काम करती थी जो भी था वापस आई, देखा कि अय्यूब अलैहिस्सलाम नहीं है,
और बिल्कुल एक नौजवान आदमी की शक्ल में खूबसूरत आदमी बैठे हैं। तो बीवी ने अय्यूब अलैहिस्सलाम से पूछा, पहले तो वो समझी कि अय्यूब अलैहिस्सलाम बिल्कुल बूढ़े बीमार हो गए, पता नहीं कोई भेड़िया उठा के ले गया होगा। सीधे अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास आए, बोली मेरे शोहर को आपने देखा है, वो जवानी में आप जैसे थे। क्या बोलूँ, आप अब जैसे हैं, मेरे शोहर जवानी में क्या थे, आप जैसे थे। तो अल्लाह अल्लाह बीवियों का हक जिंदगी में याद रखें। अभी रमजान गया है, आप ईमान से बोलिए, यकीन से बोलिए कि रमजान का जो अजर है आपको मिलना कि आपके बीवियों को मिलना है। क्या जवाब है, किसे मिलना है, बीवियों को मिलना। हाँ, हमें अच्छा डकार को अच्छा खराटे लेकर सो जाते हैं, सहरी से 10 मिनट पहले मोहतरमा जगाती है, जी टाइम हो गया उठो जी, वो बेचारी कम होती रहेगी। हाँ, सारा सहरी तैयार किया, उसके बाद इफ्तार में भी ये छोटा असर पड़ ले सोए तो वो 10 मिनट पहले आँखें खोलती, बोला कैसा, देखिए वो बेचारी तो 3 बजे से 2 बजे से पकाना शुरू कर, और वो भी एक तो हम ना बस होते नहीं, चार चार आइटम आना तभी मजा आना। बोला कि सब कौन बनाती है, आपकी जौजे मोहतरमा बनाती हैं, उसका एहसान मत भूलिए। यहाँ देखिए अल्लाह के नबी की बीवी, नबी अल्लाह का नबी बीमार है लेकिन उसने साथ नहीं छोड़ा, साथ नहीं छोड़ा है, कैसी वो नेक औरत होगी, कैसे वो सालिहा खानिता आबिदा जाहिदा होगी जिसका जिसका जिसकी यह हालत। लेकिन बीवियों के साथ तआमुल करना, डील करना, ये बड़े आदमी का काम, छोटे दिल वाला डील नहीं कर सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायद किसी और बीवी के घर में हैं, मेरे ख्याल से वो अबू बकर रज़ी अल्लाह उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी थी, वहाँ उनके घर में हैं। तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कुछ अच्छा पकाया, अच्छा पकाया, नहीं नहीं वो आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर में हैं, तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो बेटी हैं वो बीवी थी और एक उम्मुल मोमिनीन, तो उनके घर से कुछ अच्छी पकी चीज़ आ गई। तो उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को गुस्सा आ गया, बोला कि अल्लाह के नबी मेरे घर में हैं, तुम्हारे घर से तोश आता कैसा आता। तो नौकर जो लेके आया बर्तन, उस बर्तन को एक हाथ ऐसे मारा तो जो था बर्तन वो भी नीचे गिर गया, बर्तन भी टूट गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाँ शाफे महशर साफे कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद नीचे बैठे हैं, टूटे बर्तन को उसमें वो जो भी गिरा है उसे उठा रहे हैं, और ज़बाने रिसालत पर अल्फाज हैं वार उम्मुक, यानी तुम्हारे अम्मी को गीरत आ गई। क्या बोलते हैं, तुम्हारे अम्मी को क्या गई, गीरत के माने अल्लाह के रसूल हमारे घर में है तो तुम्हारे घर से कैसा आता तोशा। तो इस तरह का जो एक जज्बा होता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर से और एक बर्तन निकाला, अच्छा सा बर्तन, और फिर बोला जाके बोलो कुछ कोई बात नहीं है, तुम्हारी माँ को क्या आ गई, गीरत आ गई। तो बीवी के साथ सुलूक एक रहीमाना होना चाहिए, फौरन ये नहीं होना चाहिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का ख्याल रखना चाहिए। तो कहते हैं ये अय्यूब अलैहिस्सलाम, उन्होंने उनकी बीवी ने आकर क्या कहा, या मेरे बीमार शोहर थे, जब वो जवान थे तो आप जैसे लगते थे। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरी बीवी, प्यारी बीवी, मैं ही वो हूँ, अल्लाह ने मुझे शिफा दी। तो फिर उसके बाद उन्होंने निशानी बताई, क्या निशानी थी, कुरान ने लंबा जिक्र किया। तो अल्लाह ताला ने कहा فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کی بیماری کو دور کر دیا, ان کے بچے مال جو ہم نے چھین لیا تھا واپس کر دیا, اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اسی طرح نوح علیہ یونس علیہ السلام انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کیا وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ
इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन फस्तजबना लहु व नजैनाहु मिनल ग़म व कज़ालिका नुजिल मुमिनीन। व ज़न्नून, याद करो मछली वाले को, अपनी कौम ईमान नहीं लाए तो गुस्सा होके चले गए, किसी कश्ती में बैठ गए, फना था और कश्ती वालों ने उठाकर दरिया में डाल दिया, मछली ने निगल लिया, मछली के पेट में बैठे हैं और अल्लाह से पुकार रहे हैं, अल्लाह इलाहा इल्ला अंता सुभानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन, या अल्लाह तेरे अलावा कोई नहीं है, मैं तो जुल्म करने वाला था, मैंने ज़म्मे ज़ालिम था। तो अल्लाह ताला कहते हैं फस्तजबना, हमने यूनुस को उस आवाज पर लबैक कहा, हमने कबूल किया, वनजैनाहु मिनल गम, जिस मुसीबत में वो थे उससे हमने नजात। एक दरिया का अंधेरा, मछली के पेट के अंदर से यूनुस अलैहि सलाम दुआ कर रहे हैं, सातों आसमान पर अर्श ने उस दुआ को कबूल कर, आप तो हम जमीन पर हैं, हमको क्या है, हम अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ करें, अल्लाह ताला हमारी दुआ कबूल नहीं करेगा। अपने ईमान को पुख्ता कीजिए। अल्लाह ताला कहते हैं वकदालिका नुंजिल मुमिनीन, ऐसे ही हम मोमिनों को नजात देते हैं। इसी तरह आप देखेंगे ज़करिया अलैहिस्सलाम, व ज़करिया इद नादा रब्बा रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिथीन। और याद करो ज़करिया अलैहिस्सलाम को जब उन्होंने कहा रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा, या अल्लाह मेरे पास बच्चे नहीं हैं, मुझे अकेला मत छोड़, ऐसा ना हो कि मैं बगैर बच्चों के मर जाऊं। कितने लोग ऐसे होंगे जिनके औलाद नहीं, शादी हो गई, ये इतनी बड़ी मुसीबत है, बोलना पड़ता है हमारी कौम की हालत, शादी हो एक साल के बाद बच्चे नहीं हो तो सबसे पहले खलबली मच जाती है और कि अभी बच्चे नहीं थे, अभी बच्चे हमें थे, शादी हो साल हुआ, अरे क्या इसमें परेशानी है, शादी हो एक साल के बाद बच्चे नहीं हो तो क्या प्रॉब्लम है, औरत पूछना शोहर था यानी क्या कर रहा है, तो मशीन बटन बटा तो बच्चे आ जाएंगे, अरे हो सकता है 20 साल के बाद भी औलाद हो सकती है, 50 साल के बाद भी हो सकती है या नहीं भी हो सकती है, अल्लाह की आजमाइश होती है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बता दिया, हम जिसे चाहते हैं लड़के देते हैं, जिसे चाहते हैं लड़कियां देते हैं, किसी को बांझ बना देते हैं, कुछ भी नहीं देते, ये अल्लाह की आजमाइश है, अल्लाह उससे बढ़कर रुतबा उनको दिया हो, उनको बड़ा रुतबा देना चाहो, इसमें कोई तो ये लोगों का बड़ा अजीब जहन है, बड़ी अजीब इनकी ये है। तो इसीलिए हमेशा ख्याल रखें, अल्लाह से हम दुआ कर सकते हैं, औलाद देना किसके हाथ में है, अल्लाह के हाथ में है। इस नबी ने ये दुआ की फस्तजबना, हमने उस नबी की दुआ को कबूल कर दिया, वो हबना लहू यहया, हमने उनको यहया अलैहिस्सलाम बतौर बच्चे औलाद के हमने दिया, व असलहना लहू ज़ौजा, और उनकी बीवी को हमने नेकुकार बना दिया, माशाल्लाह, इन्नहुम कानू युसारिऊना फिल खैरात, वो नेकी के कामों में बड़े इससे जज्बे से जाते थे। तो ये थे अंबिया अलैहिस्सलाम की कुछ बातें, चलिए देखते हैं मेरे और आपके प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत हमको क्या बताती है। बद्र की जंग का मौका है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बद्र की जंग में जब भी जंग होती थी, रात रात जाकर फौज जो होती थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उसे डिप्लॉयड करते थे, मतलब बोलते थे तुम उधर खड़ो, मैं मना मैं सारा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आर्मी होती थी, सहाबा इकराम की जो फौज होती थी, उसके कई हिस्से होते थे, राइट साइड में कौन रहेंगे, लेफ्ट साइड में कौन रहेंगे, सामने कौन रहेंगे, पीछे कौन रहेंगे, बाखाना उसे बड़ी तंजीम के साथ ये करना पड़ता था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे सारी सारी रात जाकर। उहद की जंग जब हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात जागते रहे और रात के आखिरी हिस्से में किसी दर्द के जड़ के पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर क्या करें, रिलैक्स हुए, जैसे सीरत निगार लिखते हैं और रहीमुल मक्तूम में लिखा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी फौज को इधर उधर कर दिए हैं, सारा इंतज़ाम कर दिए हैं, और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक छोटा सा टेंट बनाया गया था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें बैठ कर दुआ कर रहे हैं, क्या दुआ कर रहे हैं,
अल्लाहुम्मा अंजिज़नी मा वअदतनी, या अल्लाह तूने जो वादा मुझसे किया है उस वादे को पूरा फरमा, तूने जो वादा मुझसे किया है उस वादे को पूरा फरमा। और ये दुआ है जो अल्लाह ताला से करें, आप अल्लाह से दुआ करें, बार बार दुआ करें। कौन सी दुआ? सेहत, माल, घर बार, बीवी, बच्चे, दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ, क्या क्या आप मांगें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम या अल्लाह मुंजिलुल किताब, या अल्लाह किताब को तूने नाजिल किया, सरीउल हिसाब। मैं आपको बताता हूँ, आप गौर से सुनिए। हमारे हाफिज साहब हैं, हमारे इमाम साहब हमेशा सूरह हशर की आखिरी आयत पढ़ते हैं। क्या है वो? क्या है? हाँ, सूरह हशर की आखिरी आयत है जिसमें अल मुहैमिन, अल अज़ीज़, अल जब्बार, अल मुतकब्बिर, अल मुमिन, माशाअल्लाह बड़े इसके साथ पढ़ते हैं। तो अल्लाह ने ये सारे नाम क्यों गिनाए हैं कुरान में? अल्लाह ने अस्माए हुस्ना जो अपने अपने नाम हैं क्यों गिनाए, इसका मकसद क्या है? अल्लाह ने उसका जवाब भी दे दिया, फलहुल अस्माउल हुस्ना, ये जो अच्छे अच्छे नाम जो हमने गिनाए हैं, फदउहु बिहा, इस इन नामों को लेकर तुम दुआ करो। अल्लाह से दुआ करना है तो इन नामों का हवाला देकर दुआ करो। या अल्लाह तू रज़्ज़ाक है, रिज़्क़ देने वाला है, मेरी रोज़ी में बरकत इनायत फरमा। या अल्लाह तू मतीन है, या अल्लाह तू मुहैमिन है, या अल्लाह तू जो भी अल्लाह ताला की जो नाम है, या अल्लाह तू सित्तीर यानी ऐब को छुपाने वाला है, हमारे जो ऐबा हैं उसे छुपा रहा है, हमारे जो मिस्टेक हैं उसे छुपा रहा है। या अल्लाह तू शाफी है, मेरी बीमारी में शिफा दे दे। ये नामों को अल्लाह ने इसीलिए जिक्र किया कि आप उसका रेफरेंस दें दुआओं में, ऐसे अल्लाह ताला नामों को याद करें। फदउहु बिहा, इन नामों को लेकर तुम दुआ करो। हमारे लोग करते क्या बोले, ये नाम अल्लाह के जो जो अस्माए हुस्ना हैं, अब ये किस हदीस में मालूम सो, अस्माए हुस्ना याद करें तो जन्नत, खाली याद करने को। अरे नहीं जी, वो याद करो, उसका रेफरेंस देखो, अल्लाह से दुआ करो। वो रेफरेंस देना है तो उसका ट्रांसलेशन पहले पढ़ना, किस नाम का क्या मतलब है मालूम होना, वो मालूम नहीं नाम, खाली वो याद कर ले। सुनते बोला कि फदउहु बिहा वदउल्लज़ीन युल्हिदूना फी अस्माइही, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह किताब के नादिल करने वाले, सरीउल हिसाब, हिसाब बहुत तेज़ी से देने वाले, इहज़िमिल अहज़ाब, ये जितने ग्रुप हैं जो मुसलमानों के दुश्मन हैं उनको शिकस्त दे दे। अल्लाहुम्मा ज़िलहुम वज़लज़िलहुम, या अल्लाह उनको शिकस्त दे दे, उनके बुनियादों को हला दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करें, अगर ये दुआ हम करेंगे तो आज मुसलमानों के खिलाफ जितने लोग मुत्तहिद हैं, इस बात को हमेशा दिमाग में रखें, ये जो कुफ्र है सब एक ही पार्टी है, ये कभी भी मुसलमानों का पार्टी नहीं हो सकता, मुसलमानों को साथ नहीं सकता। हम मुसलमान खामखा धोखे में हैं, ये पार्टी अच्छी, वो पार्टी अच्छी, कौन सी पार्टी भी अच्छी, एक ही पार्टी अच्छी, अल्लाह की एक ही पार्टी अच्छी, कोई भी मुसलमानों के साथ मुखलिस नहीं है, ये सारे के सारे एक हैं। इसीलिए कहते हैं आदमी अल्लाह तबारक व तआला से अपना दिल लगाए और हमेशा अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता रहे। इसलिए कि कहते हैं एक बात उन्होंने कही, अल कुलूब औ'िया वबादुहा औ'हा बाद, यानी अल्लाह ताला से जब तुम मांगो दुआ करो तो इस यकीन के साथ दुआ करो कि मेरी ये दुआ अल्लाह कबूल करेगा, मेरी ये दुआ कबूल करेगा। सलफ़ के बारे में लिखते हैं कि वो अगर बारिश की नमाज़ पढ़ते, सलातुल इस्तिस्का पढ़ते, तो आकर घरों में पानी जाने के रास्ते साफ कर लेते थे। हमें नमाज़ पढ़ना लगे, भाई कल बारिश होगी, क्या यकीन है बारिश जाने के, पढ़ना लगा होता नहीं, वो सब क्लीन कर लेते थे। बोला कि आप अल्लाह ताला बारिश नाजिल कर देंगे, तो कहते हैं फ़इन्नल्लाह ला यस्तजीबु लिअब्दिन दुआहु अन ज़हरि क़ल्बिन ग़ाफ़िल, अल्लाह ताला ऐसे आदमी की दुआ कबूल नहीं करेगा जो गफलत के दिल से दुआ करता। गफलत क्या कि हाथा उठा को क्या कि आमीन बोला ले रब्बी सैन, आप जो दुआ करते हैं अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला वो दुआ कबूल करे। और साथ साथ जैसे कहते हैं इन्नल्लाह तय्यिब ला यक़बलु इल्ला तय्यिबन, दुआ कबूल होने के लिए जैसे बात बताई गई कि हमारा खाना हलाल, हमारा खाना हलाल हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसीलिए उस आदमी की मिसाल दी जो अल्लाह ताला से दुआ करता है
अल्लाह उसके बारे में कहा कि उसकी दुआ कैसे कबूल होगी, मतअमुहु हराम व मशरबहु हराम व मलबसहु हराम व हुदिया बिल हराम फइन्ना इस्तजाब लिदा। अरे उसकी दुआ कैसे कबूल हो सकती है, उसके कपड़े हराम के हैं, खाया हुआ हराम का है, पहना हुआ हराम का है, अब उसकी दुआ अल्लाह ताला कैसे कबूल करें। कोशिश कीजिए कि अल्लाह तबारक ताला हमारी हमको ऐसी रोजी रोटी दे जो हलाल, ताकि हमारी दुआएं अल्लाह तबारक ताला कबूल करें। बेहतरीन दुआ आप ये दुआ करें, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। आप कभी, आखिरी बात मैं बताकर अपनी बात ख़त्म करता हूँ, कभी आपको ताज्जुब होता है कि ये जो जितनी बातें हमने पढ़ी अंबिया के बारे में, तो क्या सिर्फ अंबिया की दुआएं ही कबूल होगी, आम इंसान की दुआ कबूल नहीं होगी? आपको याद होगा कितनी दुआएं ऐसी आपने की, आपकी दुआएं कबूल हुई, बहुत सारे। मुझे याद है कि मैंने बहुत सारी दुआएं की, अल्लाह ताला ने मेरी दुआएं क्या करी, कबूल करी। तो उसमें से एक दुआ जो मैं हमेशा मैं याद करता हूँ, जब तक मेरे अब्बा जिंदा थे उनको बड़ी ख्वाहिश थी कि बच्चा मदीना जाके पढ़े, लेकिन वो जिंदा नहीं रहे, वफात पा गए, अल्लाह ताला उनकी मगफिरत फरमाए। लेकिन मेरी इतनी हैसियत नहीं थी कि मैं मदीना जाके पढ़ता, लेकिन अल्लाह ताला से दुआ करता रहा, अल्लाह ने उसका मौका निकाला। और मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैं ट्रेन में सवार हो रहा था तो मेरे पास बस इतना याद है कि 1000 या 1200 रुपये कुछ मेरे जेब में, तो अब उस पैसे से दिल्ली जाना है, वहाँ वीज़ा लगना है, दिल्ली में क़ियाम भी करना है, फिर वहाँ से फ्लाइट लेके जाना, कितने हैं जेब में, मुझे इतना भी 1000 से बढ़कर भी नहीं थी। हाँ, तो ये तो मामूली चीज़ें हैं, सलफ ने बड़ी बड़ी मिसालें लिखी हैं। तो मैं आपसे कहता हूँ कि नेक मुसलमान बंदा असबाब को नहीं देखता, मेरे पास क्या पॉसिबिलिटीज है ये नहीं देखता है, ये देखता है कि मैं उस अल्लाह से मांग रहा हूँ जिसकी सारी कायनात, जमीन और आसमान के खजाने जिसके हाथ में। तो आप अंदाजा कीजिए कई दुआएं आपकी कबूल हुई होंगी, कई दुआएं आपकी कबूल हुई होंगी, अल्लाह ताला ने कबूल किया होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबी अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु, जिनकी माँ हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियाँ देती थी, बुरा भला कहती थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे, बोलते थे अल्लाह के नबी मेरी अम्मा के वास्ते दुआ करो ना। कितने बच्चे ऐसे हैं वो तौहीद परस्त हैं, उनके बाप मुशरिक हैं, खबर परस्त हैं, तो दुआ कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ किया, अल्लाहुम्मा हदी ली उम्मे अबी हुरैरा अबा हुरैरा, या अल्लाह अबू हुरैरा की अम्मा को हिदायत दे। अब वहां से जब वो आए हैं दौड़ते हुए आए, क्या यकीन है कि अब नबी ने दुआ कर दी है मेरी माँ को क्या मिल जाएगी, हिदायत मिल जाएगी। जैसे ही घर के दरवाजे पर पहुंचे, अंदर से आवाज आई, दरवाजा बंद है, मकान क्या अबा हुरैरा, अबू हुरैरा मास्क ठहरो अंदर नहीं आओ। उसके बाद अम्मी पानी नहा के, बालों से पानी गिर रहा था, वो जो लिबास पहन के बाहर आई, बोला कि अबू हुरैरा मैंने कलिमा पढ़ लिया। क्या हुई, अबू हुरैरा की तेजी से पहले किसकी दुआ पहुंच चुकी थी, नबी की दुआ पहुंच चुकी, देखा। और उसके बाद अबू हुरैरा के आंखों में आंसू हैं, जिस तेजी से वो आए हैं उस तेजी से फिर वापस जा रहे हैं। अब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी सुनाना है, पहले तो शिकायत लेकर पहुंचे हैं, अब खुशखबरी लेकर पहुंच रहे हैं कि मेरी माँ मुसलमान। और अल्लाह फिर देखा अल्लाह के, अरे अबू हुरैरा क्या हुआ, अभी तो आए थे मैंने दुआ की, फिर आ गए। बोला कि अल्लाह के नबी माँ मुसलमान हो गई, कलिमा पढ़ लिया, आप अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह सारे मुसलमानों की दिलों में मेरी और मेरी अम्मी की मोहब्बत डाल दे। इसीलिए आज हम अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु जो भी हदीस पढ़ते हैं तो हम एक अकीदत से नाम लेते हैं अबू हुरैरा का, और हमारे दिलों में सारे मुसलमानों की मोहब्बत डाल दें। तो दोस्तों अज़ीज़ो, दुआ इस हैसियत से की जाती है तो अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करते हैं। आपको याद होगा कि वो आदमी जो मस्जिद में आता है, जुमे का वक्त है, सारे लोग बैठे हैं, सीधे सामने आ जाता है, आकर कहता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं क्या बात है, तुम इतना डिस्टर्ब क्यों कर रहे हो, क्या बात है? बोला कि बारिश नहीं हो रही, मवेशी को चारा नहीं मिल रहा है, जानवर मर रहे हैं, आप दुआ कीजिए कि बारिश हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर दुआ किया,
और सहाबा कहते हैं कि हम मस्जिद में आए तो बादल नहीं था, जब दुआ हो गई तो हम मस्जिद से घर जाने से कितनी बारिश हुई, और बारिश होते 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 एक हफ्ता बारिश होती रही, फिर एक हफ्ते के बाद जुमे में फिर वही साइन आया, वला हलकत अल अमवाल, अल्लाह के रसूल माल बर्बाद हो गए, रास्ते बह गए, खेतियां बर्बाद हो रही, आप अल्लाह से दुआ कीजिए कि बारिश को रोक, ये बारिश को अल्लाह दूसरी तरफ फेर। तो अंबिया की दुआएं थी, आपकी दुआ भी अल्लाह ताला जरूर कबूल करेगा, मेरी दुआ भी अल्लाह ताला जरूर कबूल करेगा। बेहतरीन दुआएं सिखाई गई, अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवुन तुहिब्बुल अफ्व फ़ाफ़ु अन्ना फ़ाफ़ु अन्नी, जो भी आप कह रहे हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, और इसी तरह اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ماں باپ کی دعا کیجیے، میرے اور آپ کے ماں باپ، دادا دادی، نانا نانی جو خبروں میں ہیں، ہاں ہم تو خبروں پر پھول تو نہیں چڑھاتے ہیں، ہاں یہ تو حرام، یہ تو ایسے غلط کام تو ہم نہیں کرتے ہیں، لیکن ماں باپ کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں، رب اغفر ارحمهما كما ربيانی صغيرا، رب اغفر ارحمهما كما ربيانی صغيرا، یا اللہ ان کو مغفرت فرما، ان پر رحم فرما، جن دونوں ویسے جیسے بچپن میں انہیں ہم نے پالا تھا، اپنے ماں باپ کے لیے دعا کیجیے۔ یہ چند باتیں تھیں جو مجھے آپ سے بتانی تھیں۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ جتنی باتیں ہم نے ان تاخراتوں میں سنا، درسوں میں سنا، اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، ایک دوسرے کے لیے اچھی اچھی سوچ اپنے دل و دماغ میں رکھیں، یہ دل یہ دماغ اس لیے ہے کہ ہم ایک دوسرے کو پیار دیں، محبت دیں، الفت دیں، دشمنی حسد بغض عداوت آپ کے سینے کو سڑا دے گا۔ جیسے آپ دیکھتے ہیں کسی ہنڈی میں گرم پانی کریں، بہت زیادہ گرم پانی کرتے رہیں تو اس وہ جو ہانڈی ہوگی اس کی کیا حالت ہو جائے گی، وہ تو بالکل یہ ہو جائے گا۔ ویسے ہی اگر یہ سینہ ہمیشہ حسد جلن سے یہ ہوتا رہے تو پتہ نہیں، یہ تو زہر ہے۔ کیسے لوگ ہیں جو اپنے سینوں میں ناگ پالتے ہیں، ہاں وہ آپ کو ڈس لیں گے، اس زہر سے ہم خود مر جائیں گے۔ تو بہتر ہے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے خیر خواہی کریں، ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچیں، دعائیں کریں، فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں، اے رب العالمین ہماری یہ حقیر عبادتیں ہیں اس کو قبول فرما، یا اللہ ہم سے کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے تو اسے معاف فرما، اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرما، اللہ تعالیٰ ہم سے جو باتیں ہوئی ہیں یا ہم نے کچھ غلط کہا ہے یا اللہ ہم کو معاف فرما، جو حق باتیں ہیں اس پر مجھے اور سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ ہمارے وہ تمام لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں خبروں میں ہیں، یا اللہ ان کے خبروں کو جنت کا ٹکڑا بنا دے، ان کے لیے جنت کی کھڑکیاں ان کے خبروں میں کھول دے، یا اللہ جنت کا بچھونا ان کے لیے بچھا دے، یا اللہ ہم سب کو آخرت کی تیاری کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ رمضان کے اس ایمانی مدرسے میں جو کچھ ہم نے سیکھا ہے یا اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ رمضان میں جیسے ہم مسجدوں سے جڑے رہے، یا اللہ عمر بھر ہمارا یہ جوڑ عطا فرما، ہمارے ہمیں مسجدوں سے لگاؤ عطا فرما، ہمیں ایک دوسرے کے لیے دلوں میں محبت الفت پیدا فرما، یا اللہ ہمارے گھروں میں تیری خصوصی رحمت نازل فرما، یا اللہ ہمارے گھر پریشان ہیں صحت کے مسائل کو لے کر، مالی مسائل کو لے کر، یا اللہ ان تمام مسئلوں کا حل فرما دے، ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، یا اللہ مسلمانوں کو شان و شوکت عطا فرما، مسلمانوں کو عزت اور غلبہ عطا فرما، یا اللہ ہمارے جو ظالم ہیں ان کو ہدایت نصیب فرما۔ ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔